वालेकुम वेलकाम टू मिस्टर रेसिपी चैनल आज हम एक बहुत ही मुफीद दवा बनाते हैं एक ऐसी दवा जो जिंसी और जिस्मानी बीमारियों के लिए बहुत मुफीद है इस वीडियो को आखिर तक देखें नाशपाती नाशपाती का शुमार उन फलों में किया जाता है जिसे अक्सर लोग नजरअंदाज कर देते हैं जबकि नाशपाती एक मीठा फल है जिसमें चौरासी फीसद पानी की मकदार पाई जाती है ग़ज़ाई माहरीन के मुताबिक नाशपाती इंसानी सेहत के लिए मतलूबा गजाइत से माला माल फल है नाशपाती के इस्तेमाल से जियातस और अमराजन कल्ब के मरीजों की सेहत में क़ुदरती बेहतरी आती है गजाई माहरीन का कहना है कि जिस्मानी तौर पर कमजोर अफराद को नाशपाती का रोजाना इस्तेमाल करना चाहिए इसमें पाए जाने वाला ग्लूकोज फौरी जिसमानी तोनाई फ्राहम करता है माहरीन का कहना है कि नाशपाती के जूस के बजाय मुकम्मल फल को खाना ज्यादा फायदा मंद साबित होता है मुकम्मल फल तो में कमी लाने में मदद देता है जिससे ज्यादा फाइबर जिस्म को मिलता है इससे पहले कि हम इस वीडियो का बकिया हिस्सा देखें वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और घंटी को चालू करें दार चीनी दार चीनी सबसे ज्यादा पाकिस्तान श्रीलंका भारत चीन और अफ्रीका के मुख्तलिफ हिस्सों में पाया जाता है लेकिन आज ये दुनिया में हर जगह पाया जा सकता है दार चीनी का सबसे अहम फायदा यह है कि वो हमारे खून में शुगर के लेवल को काबू में रखती है इसलिए दार चीनी जियाबीतस का एक मौसर इलाज है दार चीनी को जब आप अप अपने खाने में इस्तेमाल करते हैं तो उसके इस्तेमाल से बैक्टीरिया की अफजाइश हो जाती है और ये आपके जिसम में बड़े हुए जियाबीतस को कम करता है ये आपके जिस्म में शुगर की मेदार को बराबर रखने में मदद फराहम करता है दूध इंसानी इस्तेमाल की खुराक में एक अहम जिस की हैसियत रखता है रोजाना एक गिलास ताज़ा दूध का इस्तेमाल मर्दों की जिनसी कवत को मजबूत करता है इसमें मदनियात जैसे कैल्शियम की वाफिर मकदार मौजूद होती है जो हड्डियों और दांतों की मजबूती के लिए नहाय जरूरी है इसके अलावा दूध जिस्म को प्रोटीन की भी मकदार फराहम करता है और जिसम की हयातियाती जरूरिया को पूरा करने में मदद देता है ये दवा एक माह तक हर सुबह ले। आपके जिनसी मसाइल और कबल अज वक्त अंजाल का मसला हल हो जाएगा इसके अलावा ये दवा ज़ियाबीतस को कंट्रोल करती है सरदर्द को ठीक करती है और असाब को आराम देती है बरए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे